फ्री फायर कम्युनिटी के अंदर के 3 ऐसे यूट्यूबर जो कि भाई शॉटगन ना यार किसी हैकर से कम नहीं चलाते और भाई इनकी शॉटगन की हर एक गोली ना यार सीधा हेड पे जाती है। और गाइस नंबर 1 वाले यूट्यूबर को देख के जाना। नंबर 3 M8 है। भाई ये बंदा ना यार शॉटगन एकदम हैकर की तरह चलाता है, जो कि भाई लोग तुम बैकग्राउंड में देख ही सकते हो। नंबर 2 WhiteF है। भाई यार सीरियसली बता रहा हूँ यार, ये बंदा ना फोन पे खेलता है और भाई फोन पे ही ना भाई ये शॉटगन को चलाता नहीं यार, सीधा नचाता है, जैसे कि यार तुम लोग देख ही सकते हो। अब नंबर 1 वाले यूट्यूबर को दिखाने से पहले अगर आप भी फ्री फायर प्ले करते हो तो इस शॉट को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब याद से कर देना। मुझे पता है यार फ्री फायर प्ले करने वाले सच्चे दिल के होते हैं, वो 1 लाइक और 1 सब्सक्राइब करने के लिए ज्यादा नहीं सोचते। और हाँ गाइस कमेंट करके ना अपनी अपनी आईडी का लेवल जरूर से बता के जाना, जिसका लेवल भी सबसे ज्यादा होगा ना उसके लिए कुछ खास है। नंबर 1 पे आते हैं स्टारों के स्टार राइस्टार।